गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सोलंकी के ब्लॉग्स। और अभी सुबह के 5 बज रहे और हम जा रहे हैं आज लोनावाला। आप देख सकते हो एक्सीडेंट की वजह से थोड़ी इंजरीज है, इसकी वजह से हल्की स्वेलिंग है लिप्स पे। चलो बाकी की बातें करते हैं अपन राइड पे। मेरा कजिन भाई आ चुका है मुझे पिकअप करने के लिए। चलते ये लड़का आगे सो रहा है गाड़ी के ऊपर। पागल है पागल है पागल है। चलो चलते हैं। मैं और केतन पल्सर 220 पे जा रहे हैं। आगे से हमें दो फ्रेंड्स और मिलेंगे, जो कि एक राम है और पंकज आरएस लेके आ रहे हैं। तो आगे वो लोग मिलेंगे। सुबह के टाइम पे पूरा खाली रोड है, कर्फ्यू चलता है सुबह के टाइम पे। मोस्टली पेट्रोल पंप भी बंद होते हैं। ये आगे चल रहा है और अंकल और यहाँ पे आरएस खराब हो गई है, टो दे के लेके जाना पड़ रहा है। केबल का प्रॉब्लम हो गया है इसमें, इसलिए तो ले रहे हैं। ठीक हो गई गाड़ी, लेके जा रहे हैं। चलो राइड कैसे शुरू हो गई। लोनावाला के राइडर्स को निकल गए। देखो आगे एक से एक स्पोर्ट्स बाइक चल रही है। ये कुछ राइडर्स लोग लेट है मॉर्निंग में, बहुत सारे राइडर्स आगे पहुंच चुके होंगे। अगर हम अभी भी टाइम पे पहुँचते तो फिर देख पाएंगे। संडे मॉर्निंग ऐसी चलती है। ये गाड़ी है, इसका ये एक्सीलेटर गया। ये सुनना, आज ये गाड़ी पहुंचने नहीं देगी लोनावाला तक। एक मिनट रुक जा। बार बार इसको उंगली करनी पड़ रही है। अभी सुबह 5 बजे निकले, अभी तक है ना लोनावाला पहुंचे नहीं है। गरम लग रहा है। किधर उंगली करना था? अरे तेरी माँ फाइनली मिल गई अपने को गैराज, और अब जाके ना आरएस का काम चालू हो रहा है। अरे दिखवाया था कि हो जाए उससे तो ठीक है, पर नहीं हुआ। ये चीज तो है खंडाला आने का रीजन। ये फोटो पॉइंट
बुशी डैम और टाइगर पॉइंट पुलिस जाने देगी। तो अब हम पावना लेक की तरफ जा रहे हैं और बीच में ये ऑसम सा रास्ता है जो है ना पहाड़ को काट के बनाया हुआ है, बहुत ही प्यारा है। यहाँ पे कुछ लोग उसके फोटो भी ले रहे हैं। ऑसम सी प्लेस जा रहे पावना लेक की तरफ। आए हुए तो कुछ न कुछ तो देख के जाए कम से कम। ये इतना ठंडा मस्त, इस धूप में थोड़ी सी ठंडक मिली है यहाँ पे आके, मौसम है। रास्ता पूरा कच्चा है, ऑफ रोड टाइप की फीलिंग आ रही है। भाई वहाँ जाने के लिए क्या करेगा? अच्छा, गाड़ी पार्क भाई करके खड़ा करना पड़ेगा। बुशी डैम बंद था, अच्छा हुआ बंद था। वैसे भी वहाँ पे ना जाते थे पब्लिक, आज इतनी रहती थी मजा नहीं आता था। लेकिन 10 किलोमीटर इतना आगे आना पड़ा, लेकिन ऑसम व्यू है यार, एकदम मजेदार सुकून। ना चिक चिक ना कुछ। डैम तक पहुँचते पहले देखते, डैम पे भी ज्यादा पब्लिक नहीं रहेगी तो मजा आ जाएगा। टाइम पे कोई डैम पे नहीं, ये वाटरफॉल पे। फुल नजारा ही नजारा भाई, दिल खुश हो गया। एक छोटी सी नदी जिसको पार करके जा रहे हैं।